अबे कल्लू थोड़ा पानी डाल दे। हाँ पापा। अबे साले कल्लू नमक सुन लिया। सॉरी पापा। अबे कल्लू धीरे से। साले 20,000 का नुकसान करा दे। कल्लू धीरे धीरे। साले खजाने को मत फोड़ दे पापा। अबे साले ये क्या कर दिया तूने? साले दारू पीता है क्या तू? आज इतनी लकड़ियाँ काट दूंगा कि किसी ने सोची ना हो। अरे भाई ये मुझसे क्या हो? अरे पापा माफ कर दो। जरा मकई को काट दिया। साले कल्लू तेरी बहन को। साले ठरकी आदमी। इस बार मैं ऐसा जुगाड़ किया हो कि तुम इसे फेंक भी दोगे तो ये नहीं टूटेगा। साले कल्लू इतने जोर से धक्का मारने किसने बोला था तुझे? तुम सभी वीडियो को लाइक करके जा।